अभी सर्दी का मौसम चल रहा है। हम लोग कभी न कभी सर्दी, खांसी और ज़ुकाम से परेशान हो रहे होंगे। अगर अभी परेशान हैं तो आइए आजमाते हैं घरेलू नुस्खे। आधा चम्मच शहद, 1 चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंद नींबू का रस मिलाकर सुबह शाम लेने से बहुत जल्द आराम मिलता है। दूसरा नंबर में, गर्म पानी जितना हो सके पिए, जिससे हमारे गले में कफ खुलेगा और काफ़ी सुधार मिलता है। तीसरा नंबर में, गर्म पानी में हल्का नमक मिलाकर गरारे ज़रूर करें, जिससे हमारे गले में बहुत जल्द आराम मिलता है। प्रतिदिन हल्दी वाला दूध ज़रूर पिएं, जिससे हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो कीटाणुओं से राहत देता है